सो फ्रेंड्स, कपिंग मारे हुए बहुत दिन हो गए हैं, तो मैंने सेट किया है 20 kg पुली पे, टेबल पुली पे। तो चलिए कपिंग की एक्सरसाइज शुरू करते हैं। 20 kg पे है पर पंद्रह रैप खींचा है मैं 20 किलो पे। दूसरा सेट लगाने जा रहा है 21 kg पे एल हैंडल से। दस रैप हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, 15 kg से 5-5 का 3 प्लेट लगाया है। 15 kg से ये वाला हैंडल माने जा रहे हैं, डिस्टेंसर वाला हैंडल। तो हैंडल कपिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पंद्रह किलो से मैं 15 रैप मारा। अभी गाइस सेम हैंडल है और 18 किलो वेट लगाया हूँ। 3 kg का एक वेट लगाया हूँ। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अठारह किलो से तो होने वाला नहीं है। होल्ड करने की कोशिश करते हैं। एक दो सेकंड ही होल्ड हो पा रहा है। और इससे कपिंग एक्सरसाइज करेंगे। ओवर द थंब ऐसे करके वैसे पकड़ना है और थंब को अंदर रखना है, अंडर द थंब। शुरू करते हैं। इसको थोड़ा थोड़ा कप करने की कोशिश करना है। सेम एक्सरसाइज है फ्रेंड्स। इस बार वेट है 28 किलो। 25 किलो पहले से था और 3 kg और बढ़ाया था, 28 किलो कर दिया है। तो लेट्स गो। अंडर द थंब। सो फ्रेंड, 28 kg वेट है और फिंगर की एक्सरसाइज करेंगे जैसे डायमंड करता है। तो हमारे से एल से तो लेट्स गो। तो ऐसे रखना है, फिंगर को इस प्रकार से रखना है और आगे की तरफ जाना है, झुकना है और करके
और अब 3 किलो और बढ़ा करके इसे 28, 29, 30, 31 केजी कर देते हैं। सो 31 केजी मैंने डाल दिया है और इसे देखते हैं ट्राई करके होता है या नहीं। यार जैसे तैसे करके मैंने तो खींचा लेकिन सही से हो नहीं पाया।